हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल होम एंटरटेन पे। आज हम अपने वीडियो में आपको बताएंगे खांसी से छुटकारा पाने के लिए एक घरेलू दवा। चलिए बताते हैं कि ये दवा है कैसे और बनाना कैसे है आपको। इसे बनाने के लिए इसमें सिर्फ दो चीज़ों की ज़रूरत पड़ती है, अदरक और शहद। यह आपके गले के दर्द को और खांसी दोनों को बहुत जल्दी कंट्रोल करेगा और ये बच्चे बूढ़े जो चाहे दोनों भी इसका यूज़ कर सकते हैं। सबसे पहले अदरक को हमें इस तरह से छील लेना है। इसके बाद में इसे किसी भी चीज़ से कूट लेना है। चलिए कूट के दिखाते हैं आपको। इस तरह से इसे हम कूट लेंगे। इस तरह से इसे हमें कूट लेना है। हमारे जो अदरक था वो 2 इंच था। अगर आपके यहाँ इस तरह से कूटने वाला नहीं है तो आप ग्लास में रख के किसी भी बेलन से इसी तरह से कूट लीजिएगा। चलिए अब इसे निकाल लेते हैं और छान लेते हैं। इस तरह से छन्नी पे इसे रख देना है जो हमने कूट के रखा था। इसके बाद में किसी भी चम्मच से इस तरह दबाते हुए इसके रस को निकाल लेना है। अगर ऐसा करने में आप कंफर्टेबल नहीं हैं तो आप एक साफ कॉटन का कपड़ा लीजिए, इसमें ये कुटा हुआ अदरक उसमें डालिए और रस को निकाल लीजिए। इसी तरह से इस रस को हमें निकालना है। देखिए सारा रस निकल चुका है, इसमें से एकदम ड्राई हो चुका है। देखिए कुछ इतना रस निकला है। अब इसमें हम डालेंगे शहद। हमने आपको बताया था 2 चीज़ों की मदद से ये दवा हम आपको लिए बनाएंगे। देखिए इस तरह से शहद को डाल देंगे हम। हमने इसमें 1 चम्मच शहद डाला है। ये बड़े लोगों के हिसाब से हमने डाला है। अगर आपको इस दवा को बच्चों को पिलाना हो तो शहद की मात्रा 2 चम्मच कर दीजिएगा। अगर आप ये थोड़ा मीठा रहेगा तो बच्चे आसानी से पियेंगे और इसमें फ़ायदा भी करेगा। लेकिन अगर ये बड़े पीते हैं तो इसमें शहद की जो मात्रा है 1 ही चम्मच रखिएगा। इस तरह से आप ये दवा बनाइएगा और ट्राई पीजिएगा और दूसरों को भी पिलाइएगा। अगर आपको फ़ायदा हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। सर्दी का मौसम आने वाला है तो इस दवा को सभी की ज़रूरत पड़ेगी, तो इसलिए इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा। थैंक यू वेरी मच फॉर वॉचिंग माय वीडियो। बाय बाय।